है तो वहीं से बात सुन लीजिए, क्योंकि राणा पूंजा भील का आशीर्वाद तो कहीं भी प्राप्त हो सकता है। मेरे साथियों आज हालात हमारे ये हैं कि हमारा राणा पूंजा भील लड़ा था गोरे अंग्रेजों से, और हमारी लड़ाई है इन काले अंग्रेजों से। मेरे साथियों, इन काले अंग्रेजों से आज जो आदिवासी इस देश का मूल मालिक था, जिसके पास 100% जमीन थी, आज उस आदिवासी के पास 3% जमीन बची रह गई है। मेरे साथियों, आदिवासियों की भूखे मरने की नौबत आ गई है। मेरे साथियों, इसलिए हमारे जल जंगल जमीन की हमें लड़ाई बचाना पड़ेगी। और अगर आज आदिवासियों का अगर आप लोग विकास चाहते हो तो हमें लोकतंत्र के चारों स्तंभ पर कब्जा करना होगा। वो चाहे विधायिका हो, चाहे कार्यपालिका हो, चाहे न्यायपालिका हो, या फिर पत्रकारिता हो। हमारे साथियों, तभी जाके आदिवासियों का विकास हो पाएगा। मेरे साथियों, कानून बनते हैं लोकसभा में, कानून में संशोधन होता है लोकसभा और संसद में, और आज हम हमारी आवाज उठाने के लिए जिन जनप्रतिनिधियों को विधानसभा और लोकसभा भेज रहे हैं, उन्हें हमारे हक और अधिकारों की आवाज उठानी चाहिए। पर वो लोग क्या कर रहे हैं, अगर उन्हें किसी गैर आदिवासी जनप्रतिनिधि ने अगर थोड़ा सा डराया या थोड़ा सा घुरा तो वो रो देते हैं। मेरे साथियों, अच्छा हुआ किसी ने तबला पेटी नहीं बजाया, वरना ये नाच देते। मेरे साथियों, तो क्या इस प्रकार के नौटंकी बात जनप्रतिनिधियों से हमारा विकास होने वाला है क्या साथियों? और आज हमारे जो नौजवान युवा है, इन्हें टंटिया भील का इतिहास पढ़ना था, जयपाल सिंह मुंडा का इतिहास पढ़ना था, राणा पूंजा भील का इतिहास पढ़ना था, पर वो फेसबुक व्हाट्सएप पर पढ़ रहे हैं कि मेरे बाबू ने थाना ठाया क्या, ये पढ़ रहे हैं। मेरे साथियों, तो क्या ये सोना और बाबू में उलझने से आदिवासियों का विकास होने वाला है क्या? मेरे साथियों, अरे लल्ला, ये कौन सी विकास की उल्टी गंगार बहा रहे हो मेरे साथियों?